Hello and welcome to this special broadcast on NDTV. We are in Ayodhya and this is an effort in building faith which is on. What you see behind me, that flag, is the Sanctum Sanctorum under construction. Hectic activity in Ayodhya at the Ram Temple where workers, more than 1,000 of them from Larsen & Toubro, are working day and night. There are some activities that are done in the night and then there are others that are done during the day. But non-stop, 24/7, this entire work is happening. As I told you, the idea is building faith. For the Hindu community, a wait for many, many years, which also involved pursuing a legal battle for many, many years. Ended in 2019. In 2020, the work began, and in Ayodhya, at the Ram Temple site, this is the Sanctum Sanctorum. Right now, the statue of Lord Ram is in a makeshift arrangement a few meters away, but eventually, it's going to be right here. How exactly is the Mandir shaping up? We'll be speaking to the architects of this temple, people who are involved day in and out in making sure that this temple construction meets the deadline. What exactly is happening, and will this Sanctum Sanctorum as well as the entire area right here be ready by the 1st of January 2024? Let's find out. So this is as close as we can get to the Sanctum Sanctorum. This is where the Ramlala idol is going to be kept. As you can see, that flag right up there, which means that this is the exact position which is going to be called the Garbh Grah. So eventually when you come here, once this temple is fully constructed, you're going to be standing somewhere here and you're going to join your hands, pay your respects, right, pray to the deity, and then move out. So that, I think, is the corridor right behind us. You come from here, you leave from there, right? And this is where the Ramlala idol is going to be. Now, it is under construction, but since this is the Sanctum Sanctorum, we're not going to go inside with shoes on. So let's just leave it here. बहुत सारे भारत के अलग अलग जगहों से यहाँ पर श्रमिक आ करके काम कर रहे हैं. आप कहाँ से हैं? आगरा, उत्तर प्रदेश. आगरा से आप यहाँ पर आए? हाँ हाँ. कितने महीने से? दो तीन महीने हुए. तो ये क्या लोग आते जाते रहते हैं या? हाँ, आते जाते रहते हैं. अच्छा, तो पिछले दो तीन महीने में कैसा रहा तजुर्बा? अच्छा रहा. हाँ, मज़ा आ रहा है. कंपनी बहुत अच्छी है, हमारे लिए अच्छी सेफ्टी दे रही है. हाँ हाँ, बहुत अच्छी है L&T कंपनी. हाँ. आप कहाँ से हैं भैया? भरतपुर. आप भरतपुर? आप भरतपुर से? तो राजस्थान से भी हैं लोग, यूपी से भी लोग हैं, आगरा से भी हैं, और कहीं से कोई आया, या आप सब भरतपुर के ही हैं? हैं? अच्छा, हम तो भरतपुर के. आप भरतपुर से? कितना टाइम हो गया यहाँ पर काम किए हो? गए 6 महीने. 6 महीने हो गए आपको? मेरे को 7-8 महीने हो गए. 7-8 महीने हो गए. कैसा रहा है तजुर्बा? बहुत अच्छा रिजल्ट है. कंपनी का भी और मंदिर का भी सहयोग. हाँ. पूरा रहेगा हमारा. हाँ. बनेगा जब तक, तो लास्ट तक रहेंगे. हाँ. जल्दी जल्दी लेकिन काम करना पड़ रहा है. नहीं, जल्दी जल्दी. हाँ? सबसे तेज फास्ट काम चल रहा है. बहुत अच्छा चल रहा है. हाँ. मैं देख रहा हूँ यहाँ पर खूब सारे लोग लगे हुए हैं, और ये जैसे आम तौर से निर्माण होता है वैसा निर्माण नहीं है. ये जैसे सीमेंट का बहुत ज्यादा इस्तेमाल नहीं है. काम बराबर एक नंबर बन काम हो रहा है. हाँ, खूब अच्छा हो रहा है. हाँ, सेफ्टी से हो रहा है, और हाँ, वैसे भी मजबूत काम हो रहा है. मजबूत काम हो रहा है. हाँ, मजबूत काम हो रहा है, बढ़िया हो रहा है. ये पत्थर की घिसाई करके क्या करते हैं आप? पत्थर के ऊपर पत्थर रख देते हैं? हाँ, सीमेंट लगाना पड़ता है ना बीच में. हाँ, क्लेम भी डालनी पड़ती है. हाँ, तब रखते हैं इसको. चलिए, उम्मीद करते हैं जल्दी से कम्प्लीट हो जाए.
बहुत बहुत बधाई आप लोगों को। क्या चीज? जल्दी से प्रसाद मिल जाए। प्रसाद मिल जाए, बहुत बढ़िया। आगे आ जाए, प्रसाद लेते रहिए, प्रभु रामलला जी के दर्शन करते जाइए। रामलला बाल स्वरूप में चारों भाई हैं, दर्शन कीजिए। बगल में रंग भी हनुमान जी का दर्शन। आगे आ जाए। अभी जब तक मंदिर का निर्माण चल रहा है, पिछले कुछ सालों से यहीं पर रामलला की मूर्ति है और यहाँ आप देख सकते हैं कि भारी भारी संख्या में श्रद्धालु यहाँ पर आते हैं। पंडित जी नमस्कार। जी जय श्री राम। बताएं, ये रोज इतनी भीड़ रहती है या अभी आज विशेष? नहीं नहीं, डेली ही भीड़ होती है। और जो है किसी दिन 20,000, 30,000, 40,000 संख्या रहती है आम दर्शनार्थियों की। और बहुत तेजी से भक्तों को आप देखेंगे कि जो है रामलला जी के दर्शन कर रहे हैं और सबको प्रसाद वितरण दिया जा रहा है रामलला जी के, राम मंदिर ट्रस्ट के तरफ से। इंतजार हो रहा है कि कब गर्भगृह में जाएं। अब गर्भगृह में तो भगवान का मंदिर बन ही रहा हो, 2024 तक भगवान भव्य मंदिर में विराजेंगे रामलला जी। और उससे ज़्यादा भक्तों की संख्या और बढ़ेगी तो उस समय जान लीजिए लाखों आएंगे डेली राम मंदिर बनने के बाद। ऐसी उम्मीद की जा रही है। और अयोध्या में सुंदरीकरण हो रहा, चौरीकरण हो रहा, बहुत अच्छी बात है रामलला का मंदिर बनना भव्य रूप से। आप तैयार हैं और श्रद्धालु जब आएंगे उसके लिए? जी जी, इसके लिए सभी लोग तैयार हैं। बहुत अच्छे से पूजा पाठ और जो है दर्शन की प्रक्रिया बहुत अच्छे से होगी। जय सियाराम। जय सियाराम। What you see behind me is a crane putting stones on top of a tractor trolley, and this is the place you can see behind me. That is the temple under construction, and all the stones that are being put or assembled in the temple are all being carved and sorted out in this region right here, right next to the temple. So you've got these cranes. These cranes pick up the exact stone. These stones are marked where they will go. That marking is done. So for instance, SMV2 BCPL 1235. So this is stone number 35. It's unique. There will be no other stone number 35. Because if you come here, you would see the same dimension stone over here has a different number, 49. So each stone has its own marking. The smaller stones will be numbered 26. They've got their respective codes. And then of course these are just blocks. If you go for the ones with carvings, for instance, like this one, which is completely covered in foam so that the carvings do not get destroyed or chipped, they have specific markings. Take a look at this, for instance. Now this, consider what is happening right now as if this is a giant jigsaw puzzle. So this will obviously have its own place in the temple, and that is why it's got its own marking, MTV3, Ghat, Samran, Thar 4A1. So that's the numbering that is being done. A similar pillar here also, Rajesh is going to show you right here. It's got a similar marking over here. So every stone catalogued, measured, and then with the help of such cranes, you can see L&T workers, they would lift these stones. It's all sorted. They know which stone goes where and which stone will go in which batch. And that stone is then wrapped, picked up very gently, because you cannot be rough with this exercise. Otherwise, these stones stand a chance of getting chipped, which is why you see a sheet, I believe, is being maintained. In fact, this is very interesting. Rajesh will show you. If you look at this sheet, ये जो भी पत्थर है उसका नंबर है ना ये? जी, उसका नंबर है। मतलब जो पत्थर यहाँ से आप इस कोड के साथ उठाएंगे वो इसी में जाएगा। ये मंदिर पे जाएगा, वो टावर के ऊपर जहाँ लगना है उस पे जाएगा। उस हिसाब से ड्राइंग के हिसाब से भेजते हैं। और आपने पूरी यहाँ पर पत्थरों की कोडिंग कर रखी है और उसी हिसाब से हो जाएगा। कोडिंग तो राजस्थान से ही आती है, व्यू बना हुआ है प्रॉपर। हाँ हाँ जी। दो टाइप के पत्थर है, एक तो ये वाले और एक है थोड़ा प्लिंथ स्टोन, बैक स्टोन है। हाँ, बैक स्टोन। ये फिलिंग में आएगा, बाकी कार्ड स्टोन है। हाँ जी। और जो थोड़ा सीमेंट टाइप का है वो पत्थर?
सर वो तो मेरे स्कोप में है नहीं। अच्छा, तो इसलिए आपका यही काम है। ठीक है, थैंक यू। वेरी मेटिकुलस द एक्सरसाइज ओवर हियर एंड ऑल दीज स्टोन्स एज यू सॉ एज यू वर जस्ट टोल्ड विल देन बी पिक्ड अप पुट ऑन दैट ट्रैक्टर द ट्रैक्टर ट्रॉली विल टेक इट देयर एंड इट विल बी प्लेस्ड एट इट्स एग्जैक्ट प्लेस इन द टेम्पल। Very, very calculated and concerted effort, this. तो हम राम मंदिर जहाँ निर्माण हो रहा है राम मंदिर का बिल्कुल उसी जगह पर हैं और ये हमारा सौभाग्य है। इंडी टीवी पर हमारे साथ हैं मंदिर निर्माण समिति के अध्यक्ष नृपेंद्र मिश्रा जी। बहुत बहुत धन्यवाद सर इंडी टीवी से बात करने के लिए। एक सवाल सबसे पहले मैं जो न्यूज़ में हैं तो न्यूज़ी वाला सवाल पहले आपसे पूछेंगे। 1 जनवरी 2024 की डेट डिक्लेयर हो चुकी है कि टिकट कटवा लो मंदिर रेडी हो जाएगा। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा क्योंकि अभी आज हम दिन भर घूमे, ऐसा लग नहीं रहा है कि पूरा मंदिर तैयार हो जाएगा इतनी जल्दी। तो नृपेंद्र जी क्या क्या चीज़ तैयार हो जाएगी? नहीं, आपने अच्छा किया पूछ लिया और आपके माध्यम से मैं बहुत बड़े वर्ग को ये बात अपनी पहुंचा सकूंगा। देखिए, एक तो कल्पना यह होती है कि मंदिर पूर्ण होगा का स्वरूप यह है कि उस मंदिर में डेटी भगवान स्थापित हो जाएंगे, जिसको हम लोग प्राण प्रतिष्ठा की व्यवस्था करते हैं। तो यहाँ के मंदिर में निश्चित रूप से हमारे कार्यक्रम के अनुसार दिसंबर 2023 तक प्राण प्रतिष्ठा गर्भगृह में जो सैंक्टम सैंक्टोरम माना जाएगा वहाँ पर उनकी हो जाएगी। उसके अलावा जो बाकी मंडप हैं, जैसे गृह मंडप है, नृत्य मंडप है, 5 मंडप हैं, तो ग्राउंड फ्लोर में जो मंडप का निर्माण है वह पूरा पूरा मंदिर का स्वरूप हो जाएगा। यानी आप उसके प्रवेश द्वार से लेकर के भगवान का दर्शन करने तक मंदिर का निर्माण पूरा होगा। यह हमारा कार्यक्रम दिसंबर 2023 का है। लेकिन मंदिर के 2 अंश और हैं, वो है मंदिर के ऊपर फर्स्ट फ्लोर और उसके ऊपर सेकंड फ्लोर। और जो मंडप हैं, जैसे 5 मंडप हैं, तो उसके बाद 3 मंडप होंगे, फिर 2 मंडप हो जाएंगे, और गर्भगृह के ऊपर और फर्स्ट और सेकंड फ्लोर के ऊपर फिर शिखर होगा जो 161 फीट ऊंचाई का होगा। तो यह जो फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर का निर्माण कार्य है यह दिसंबर 2024 में पूर्ण होगा। तो यह मान करके चलें कि दिसंबर के बाद जनवरी 24 से श्रद्धालु इस मंदिर में आ सकेंगे, उनको आने की सुविधा होगी, दर्शन करने की सुविधा होगी, क्योंकि जो भगवान जो वर्तमान में एक टेम्प्रेरी हटमेंट में हैं वो यहाँ पर स्थापित हो चुके होंगे, तो सारे श्रद्धालु यहाँ आएंगे। फिर इस दृष्टि से मंदिर का निर्माण पूरा हो सकेगा। आपको मालूम होगा कि ये मंदिर के साथ कुल मिलाकर करीब आज की तारीख में 71 एकड़ जमीन है, उसमें अन्य निर्माण कार्य भी हैं, 7 मंदिर बन रहे हैं जो आपको जानकारी में समाचार पत्रों में था कि वाल्मीकि जी का मंदिर होगा, निषाद जी का मंदिर होगा, सबरी का मंदिर होगा। क्यों होगा ये भी समझने की आवश्यकता है, क्योंकि हम राम को जब मर्यादा पुरुषोत्तम मानते हैं तो हम ये भी मानते हैं कि भगवान राम सभी के लिए हैं, इस देश के लिए ही नहीं विश्व के लिए हैं। तो उनकी जो शैली थी, जीवन शैली, उसमें अलग अलग कंपार्टमेंट्स नहीं थे, तो उन लोगों का भी यहाँ पे मंदिर बनाया जाएगा
जिसके साथ कि भगवान राम की कथा में आपने सुना होगा कि किस प्रकार वो निषाद के साथ रहे, किस प्रकार सबरी के साथ रहे, बैर लिया उन्होंने, खाया उसको, तो ये सब चीज़ें तो उनके भी मंदिर बनेंगे। वह इस 71 एकड़ में है। फिर म्यूजियम बनेगा, पिलग्रिमेज जो यहाँ आएंगे, फैसिलिटेशन सेंटर बनेगा, ये सब दिसंबर 2025 तक होगा। तो मंदिर पूर्ण होगा, उत्तर हाँ है, दिसंबर 23 में भगवान का दर्शन होगा, उत्तर हाँ है। लेकिन यदि आप इस पूरे भव्य 71 एकड़ का अनुमान लगाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। ये आपने बहुत अच्छा किया निपेन जी की, बहुत अच्छे से और विस्तार से समझा दिया है कि लोग क्या उम्मीद रखें जनवरी 2024 में। अब इससे जुड़ा हुआ एक सवाल, हम थोड़ा सा टूर भी अगर आप इजाज़त दें। ये जी हाँ, ये फाउंडेशन और फाउंडेशन के ऊपर राफ्ट, ये वो राफ्ट है 3 मीटर की जो कि निपेन जी बता रहे हैं, जो कि उस फाउंडेशन पर बनी है और इसको स्ट्रेंथ देने के लिए ये ग्रेनाइट का पूरा ये जो हमारा निर्माण कार्य है ये किया गया। और जाहिर है इस स्टोन को एक दूसरे से किस प्रकार से लगाते हैं, आपस में जोड़ते हैं, वह सब अध्ययन करके बनाया गया और ग्रेनाइट स्टोन से प्लिंथ की ऊंचाई तक ला दिया गया। ये लगभग आप इस ऊंचाई तक समझें कि ग्रेनाइट वर्क हुआ जी। और उसके ऊपर फिर सैंडस्टोन, वो बंसी पहाड़पुर राजस्थान जी जी का सैंडस्टोन जो आप अभी ऊपर चलेंगे तो और दिखाई देगा बिल्कुल, वह ले डाउन है जिसकी 13 लेयर अब डालनी है, तब जा करके ग्राउंड वर्क की छत पहुंचेगी। निपेन जी, ये जो आपने पूरा एक्सप्लेन किया है इसमें तो ऐसे लग रहा है एक प्रभु राम ने परीक्षा आपकी भी ली है कि किस तरीके से इंजीनियर्ड सॉइल, सीमेंट, RCC, ग्रेनाइट और उसके बाद सैंडस्टोन, ये आप मानेंगे कि आपकी मतलब इतना यू हैव यू नो प्लेथोरा ऑफ एक्सपीरियंस, और ये अपने आप में यूनिक एक्सपीरियंस। पहली बार एक्सपीरियंस था, इससे पहले निर्माण कार्य की अनुश्रवण मॉनिटरिंग तो करते थे लेकिन ये पहली बार हमारा एक्सपीरियंस था दैट आई हैड टू रियली डिसाइड ऑन द चॉइस टू बी मेड फॉर द इंजीनियरिंग वर्क्स एंड दैट वाज डन हियर। सो इन मेनी रिस्पेक्ट्स यू कैन डेफिनेटली से दैट माय लर्निंग प्रोसेस इन दिस फील्ड स्टार्टेड नाउ। अच्छा, ऊपर चलते हैं और वो जो गर्भगृह है वो देखते हैं। तो अब हम उस जगह पर आ गए हैं जो कि थोड़ा हाइट पर है और गर्भगृह की ओर जा रहे हैं। निपेन जी, आज सुबह यहाँ पर जो लोग काम कर रहे हैं उनसे भी हमने बात की, भयंकर नक्काशी वाला काम धीरे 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 वो अब शुरू हो गया है यहाँ पर। मेरे ख्याल से ये भी एक स्किल है जिसके लिए लोग अलग अलग जगहों से लाए गए हैं। ये बहुत ही इंट्रिकेट वर्क होता है जी। इसका एक और चैलेंज भी है जो इसका मुख्य, किसी एक पत्थर का नक्काशी का जो कार्य करता है वह एक ही व्यक्ति कर सकता है क्योंकि हर व्यक्ति के जो स्किल है या जो प्रेशर है हाथ का वो डिफरेंट होता है। तो एक स्वरूप लाने के लिए एक ही व्यक्ति को एक पत्थर दिया जाता है और उस पत्थर को वही करता है। इसमें ज़्यादातर लोग उड़ीसा से, राजस्थान से आए हैं जिन्होंने कि यह कार्य लिया है जी। और ये आज के उसमें आप देख रहे हैं तो ऐसा लगेगा आपको कि ये नक्काशी तो है लेकिन ये क्यों है जी, कहानी क्या है लेकिन जब इनको जोड़ दिया जाएगा और जब ये आप मंदिर उस समय देखेंगे जब ये निर्माण कार्य पूरा हो जाएगा जी, तो प्रत्येक पिलर, प्रत्येक नक्काशी अपने में एक कहानी जी, जो कि कहीं न कहीं जी भगवान के जीवन से संबंधित होगी। ये एक स्पेशल फीचर मैं कहूँ तो इस निर्माण कार्य में जी इसको ध्यान रखा गया है कि जो भी हम संदेश उनका देना चाहते हैं जी उस संदेश को निर्माण कार्य से
हम आगे बढ़ा सकें वह श्रद्धालु के लिए उचित होगा। निपेन जी, ये मंदिर इज अ परफेक्ट मिक्सचर ऑफ ट्रेडिशनल टेक्नोलॉजी एंड न्यू एज टेक्नोलॉजी। जैसे कि अभी आपने समझाया, ये हाथ का जो काम जो पुराने प्राचीन मंदिरों में होता था वो भी हो रहा है, और वो हर मशीन, वो हर उपकरण जो कि नवीन कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल की जाती हैं वो भी इस्तेमाल किए जा रहे हैं। बिल्कुल नहीं, आप अगर हाथ का ही नक्काशी करें, तो मेरा ये क्लेम नहीं है कि सभी नक्काशी केवल हाथ से होंगी। बहुत सी नक्काशी ऐसी होगी जो कि मशीन मेड है, और मशीन्स भी आ गई हैं। तो ये इन लोगों ने तय कर रखा है कि कौन सा कार्य ऐसा होगा जो हाथ से होगा जी, और कौन सा ऐसा पत्थर है जिसकी की नक्काशी हम, क्योंकि हमें एक स्पीड भी मेंटेन करनी है, तो उस दृष्टि से हम मशीन से दोनों चीजों का उपयोग। नृपेन जी, मैं एक बड़ी रोचक चीज देख रहा हूँ पीछे होती हुई। ये पत्थर आया बाहर से और उसके बाद ये फिक्स हो रहा है जी, और इसके बाद इसको साथ में जोड़ा कैसे जाएगा जी? इसमें आप देखेंगे दोनों पत्थरों के बीच में एक होल है जी, और एक नेल को उसमें ला करके फिक्स किया जा रहा है, और इसको रखने के बाद जो आर्किटेक्ट हमारे हैं वो इसको सर्टिफाई करेंगे कि जिस लेवल पे ये आया है और जितना स्पेस है ये एज पर हिज डिज़ाइन एंड एज पर इंजीनियरिंग स्ट्रेंथ वो है। अगर जरा सा भी स्पेस में अनइवन हो गया जी, तो अंत में इसका यो प्रभाव आप समझें कि ऊपर जाने के बाद जब बीम पड़ेगी तो टेढ़ी हो जाएगी, तो टेढ़ी हो जाएगी। इसलिए इसको इतना मेजर करना पड़ता है जिसकी की मशीन की सुविधाएं आपको यहाँ है, वो रही पीछे मशीन दिख रही है। तो इसको इस प्रकार से ला करके वो जब प्रमाण पत्र देते हैं तब अगला पत्थर लगता है। निपेन जी, एक चीज मैं ये भी देख रहा था यहाँ पर कि बहुत कम ईंट का और सीमेंट का प्रयोग, मेरे ख्याल से दिस इज फॉर द लॉन्जेविटी ऑफ द टेम्पल, कि वो हजार साल का जो आपने एनविजन किया है उसकी वजह से ये चीजें नहीं इस्तेमाल की जा रही हैं। जैसे कि कार्य तो है ही नहीं, सीमेंट का तो कार्य केवल दो पत्थरों के बीच में कुछ अगर एडहेसिव का इस्तेमाल होना है, उसको अचीव करना है तो वो थोड़ा बहुत हो सकता है जी, अदरवाइज तो स्टोन वर्क है, ये पूरा स्टोन टेम्पल है। ये वो जगह है, यहाँ हम लोग कुछ समय पहले भी आए थे निपेन जी, यहाँ तक आप कह रहे हैं संभवतः लोग जा पाएंगे जी, सामान्य दिन में जब भीड़ कम होगी तब तो यहाँ तक आ सकेंगे जी। कि जो वर्तमान में कार्य, जो सबसे प्रगति पर कार्य है वो यहाँ के स्टोन है, ये सात लेयर तक ये स्टोन पहुँच चुका है, ये पूरा ये सात लेयर है, इसके ऊपर अभी पांच लेयर और पांच और जाएंगे और तब उस पर बीम होगी और फिर अगला फ्लोर बनेगा, फिर अगला फ्लोर बनेगा। तो वो उस प्रकार का मतलब हाइट बहुत होगी, उस प्रकार से आप यूं अनुमान लगाएं कि पांच मंडप यहां से लेकर के पांच मंडप इसी हाइट में चलेंगे और निर्माण कार्य होगा। तो सबसे पहले हम लोगों का प्रयास है कि गर्भगृह और गुरु मंडप को हम पहले पूरा करें,